गाइज मैं अपनी बाइक लेकर घर से रवाना हो गया था बाज़ार के अंदर जाने के लिए, क्योंकि आज मुझे कुछ बाज़ार से सामान लाना था। तब मैं सबसे पहले स्कूल से घर आने के बाद मैंने अपने कपड़े भी चेंज किए नहीं, लेकिन कपड़े वही रख कर गया हूँ टापी, क्योंकि शाम के समय था और धूप भी नहीं थी। तो शाम के समय मौसम अच्छा रहता है, तो मैं अपनी बाइक लेके चला गया हूँ टापी की तरफ अपने बाज़ार। तो कुछ में सामान लाना है मुझे, तो घर से रवाना हो गया था। बाइक पर अभी हूँ और आप देख रहे हो कि पेड़ पौधे कितने अच्छी तरह से हरे भरे दिख रहे हैं। मौसम अच्छा था इसलिए, तो जैसे कि बारिश का टाइम ही था। और अपनी बाइक लेके मैं गया था टापी बाज़ार के अंदर जा रहा हूँ भी, जैसे कि रास्ते के अंदर हूँ। रास्ते के अंदर आपको कुछ देखने का मिलेगा, जो अभी आगे वीडियो में दिखाएंगे कि मुझे क्या देखने को मिले रास्ते में। जो मुझे अचानक अपनी बाइक रोकनी पड़ी, नहीं तो मैं गिर भी सकता था, लेकिन मैंने इसको बाइक को कंट्रोल कर दिया। तो देखो मैं आगे अभी था तो लेके जा रहा ही था, अचानक मैं आगे दिखाऊंगा कि मैं क्या लेके जा रहा था। और मैं अचानक रास्ते में गिरने की संभावना थी, लेकिन मैंने अपनी बाइक नई बाइक थी इसलिए मैंने ज़्यादा ब्रेक लगाने के बाद रोक दी थी। नहीं तो मैं रास्ते में कुछ मेरे सामने ऐसा आ गया जो मैं गिर ही नहीं सकता था, लेकिन मैं बच गया। बाद में देख सकते हो मैं बाइक पर हूँ, भी अकेला हूँ, बाइक पर चला रहा हूँ और ब्लॉग भी साथ में शूट कर रहा हूँ। और किस तरह से सामान भी बांध रखा मैंने मोटरसाइकिल पर, क्योंकि देखो अचानक रास्ते में मुझे भीड़ मिल गई तो मुझे बाइक रोकनी पड़ी, नहीं तो मैं आज गिर ही जाता। इतना सारा मैंने बाइक पर सामान बांध रखा था कि आपने सोचा नहीं कि बाइक पर कैसा सामान बांध रखा है। चारों तरफ मैंने सामान बांध रखा है और बहुत ही मुश्किल से घर ले जा रहा था। ये थी दुकान, जो बाज़ार से मैं इस दुकान से सामान लेके अपनी घर की ओर रवाना हो गया था, जो आप देख रहे हो। तो ये बाज़ार थी, बाज़ार से मैं सारा सामान लेके घर की रवाना हो गया था। और रास्ते में मुझे भीड़ भी मिल गई थी कि मैं गिरने वाला था। तो मैं भी रास्ते के अंदर हूँ, वापस घर जाने के लिए रास्ते के अंदर हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर, तब तक के लिए बाय।